सैटेलाइट चैनल दे कन्ने गए लोगों के तक पहुंचो। अगर साड़ा एक सैटेलाइट चैनल नहीं होगा तो साड़ी जी डोगरा विरासत है, जेडे डोगरे दे जेडे खान पीन है, डोगरे दे भार नदियां साढ़े जम्मू कश्मीर दे विच करीमची मानसर होई आ, सारियां धरोहरां न, साढ़े भार न, साढ़े डोगरे दा अंबल है, राजमा न, टूटे पत्तल जेडे अस भुलते जा करते हैं कि डोगरी भाषा दी अगे नहीं बढ़ाने का कारण यह कि साढ़े कोल डोगरी का सैटेलाइट चैनल नहीं है। अज उधमपुर दे विच मन्ने परमन्ने दे कलाकार जम्मू उधमपुर दे तुहाडे विच एक यज्ञ जा करते हैं, यज्ञ जा करते हैं, उसे सारे अपने साइन करने के माध्यम कन्नै इस बहुती च अपना योगदान देना है। क्या करना क्यों भाई यहाँ पे सिग्नेचर कैंपेन चल रही है डुग्गर चैनल के लिए, मतलब सैटेलाइट चैनल के लिए, तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे? बिल्कुल सही मुहिम है। काफ़ी देर से मुझे लगता है कि जम्मू के लोगों की डिमांड थी कि यहाँ पे एक रीजनल चैनल होनी चाहिए, क्योंकि जब तक एक रीजनल चैनल नहीं होगी जम्मू प्रोविंस में, तब तक जो मुझे एक पर्सनल व्यू है मेरा एज एन एक्टर, तब तक जो लोकल टैलेंट है, बेसिक आप उधमपुर का लीजिए या जम्मू प्रोविंस का लीजिए, उनको एक प्रॉपर प्लेटफॉर्म नहीं मिलेगा अपने टैलेंट को शोकेस करने के लिए। तो मुझे तो लगता है कि एक सरकार के लिए एक प्रायोरिटी बेसिस पे होना चाहिए कि यहाँ पे एक लोकल टैलेंट को अपग्रेडेशन के लिए, और काफ़ी और भी इसके काफ़ी बेनिफिट्स होते हैं, एक लोकल चैनल होनी चाहिए। मुझे लगता है काफ़ी ज़रूरी चीज़ है। सर आप अपना नाम बोलें, आपका नाम क्या है? मैं एक्टर प्रोड्यूसर डायरेक्टर पिकी काओ। जी हाँ, पिकी काओ, बेसिकली उधमपुर में रहते हैं, जम्मू अपना ही, हाँ बेसिकली यही फील्ड है मेरा, एक्टिंग प्रोडक्शन डायरेक्शन, तो काफ़ी टाइम से इसी फील्ड में हूँ। तो अच्छी बात है अगर इसके लिए आप एक सिग्नेचर कैंपेन कर रहे हैं, तो आई थिंक it will really give a proper platform to the local artists of this area in near future। तो ये काफ़ी अच्छी एक आपकी तरफ से अच्छी पहल है आपकी तरफ से। ये जो संघर्ष चल रहा है, हाँ जी, अगर डुग्गर चैनल या सैटेलाइट चैनल मिल जाए जम्मू वालों को, बिल्कुल, तो इसके क्या फ़ायदे होंगे? जैसा मैंने कहा ना कि इसके काफ़ी फ़ायदे हो सकते हैं। एक सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये होगा कि आपके जम्मू उधमपुर और जम्मू प्रोविंस में जो एक लोकल टैलेंट है, जिनमें टैलेंट है लेकिन उनको एक प्रॉपर प्लेटफॉर्म नहीं मिल रहा है, दे आर नॉट गेटिंग ए प्रॉपर प्लेटफॉर्म टू शोकेस देयर टैलेंट। तो ये एक अच्छा प्लेटफॉर्म उनके लिए मिलेगा जहाँ पे वो अपने टैलेंट को शोकेस कर सकते हैं और एक प्रोफेशनली और कमर्शियली भी इस लाइन में अपना फ्यूचर, अपना लाइवलीहुड, एक जैसे एक मुंबई आप बड़े शहरों में देखिए जो वहाँ के चैनल्स है, वहाँ स्पॉन्सरशिप बेस्ड चैनल्स है, तो जब ये चैनल यहाँ पे सैटेलाइट चैनल मिलेगी तो इसे रेवेन्यू जनरेशन के भी काफ़ी जो है आयाम बन सकते हैं, काफ़ी रैमिफिकेशन, इसके बड़े रैमिफिकेशन हो सकते हैं। तो मुझे लगता है ये काफ़ी एक ज़रूरी चीज़ है कि यहाँ पे एक रीजनल एक सैटेलाइट चैनल होनी चाहिए। इससे काफ़ी फ़ायदा है, खास तौर से जो अपकमिंग आर्टिस्ट हैं हमारे एरिया के, जम्मू लीजिए, उधमपुर लीजिए, कठुआ लीजिए, जम्मू प्रोविंस जो है, उनको एक ज़बरदस्त फ़ायदा मिल सकता है टू शो केस दियर टैलेंट। तो दैट्स द नेसेसिटी ऑफ द आर, ये एक काफ़ी ज़रूरी चीज़ है। हाँ बिल्कुल ठीक कहा आपने, टैलेंट तो है ही है, इसके साथ हमारी जो विरासत है, हमारी संस्कृति है, हमारी भाषाएं हैं जो हमारे जम्मू सूबा में, तो इनका भी प्रचार और प्रसार होता है। बिल्कुल बिल्कुल, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू। ठीक अपना आज़ादी के बाद कश्मीरी हुक्मरान ने डोगरे की खुली लुटिया कि उनका आज तक कोई भी मतलब जिन्ना भी बड़ा साहित्यिक का हुआ कोई मतलब जिन्ना बड़ा आदमी भी है आज तक सामने नहीं आया। कि गल की चुप रही है तो समझी लो डोगरा एक मिनट नहीं, डोगरा हूँ अपने समा बाहर होइए काम करना शुरू करते। ये मेरे आखिरी विचार। जय हिंद, जय डुग्गर। जी गल है कि डुग्गर चैनल इन्ना का जरूरी है जिन्हें बाकी चैनल, क्योंकि डुग्गर चैनल राएं साड़ी भाषा प्रमोट होती है, साड़ा कल्चर प्रमोट होना, साड़ी संस्कृति प्रमोट होनी है, सारी विरासत बचनी है। वो लोग जेडे असी नहीं जानते असें उनके तक पुजना है। ये सब संभाल वास्ते डुग्गर चैनल बहुत जरूरी है। और मेरा हिसाब है
इस कोला वधिया कोई माध्यम है कि नहीं है कि अगर डुगर चैनल असीं थ्रू तो जियां साढ़े मेरे साथी ने आख्या कि 136 कंट्री ने जितना साढ़े पीरपुर जितना साढ़े कारकां वारा बाबा जुटो मियाँ डीडो या जोरावर सिंह वगैरह ने कन्ना सारी गुजरियाँ बड़े बाद लोग हुए इं सारी संस्कृति विरासत की बचाने वास्ते डुगर चैनल बहुत जरूरी बहुत जरूरी। एसोसीएशन जी है अज साढ़े उधमपुर के विच आई दी है तो जोड़े साढ़े कलाकार न कलाकारें की जगाने वास्ते आई दी है। कलाकारें की जगाने वास्ते आई दी है कि देखो कि साढ़ा जो डोगरी चैनल है ये पहले चलता हा साढ़ा डोगरी चैनल, लेकिन डोगरी चैनल साढ़ा बंद होई आ कन्नै असें गी अज रोड उप्पर आना पवा। एक कलाकार के ऐसा इंसान है कि जेड़ा अपना घर फुकिए तमाशा देखदा, कोई भी प्रोग्राम होया तो वह करने हर वेले अगे तत्पर होंदा, उसी कोई शर्म नहीं होंदी कोई किश नहीं होंदा। क्योंकि अस जेड़े अस नुक्कड़ नाटक के जरिए गौरमेंट की जगाना चाहते हैं। पहले क्या होंदा अज देखो करोड़ों रुपये जल शक्ति मिशन के उपर जी साड़ी गौरमेंट सेंटर गौरमेंट है खर्चा करा करती है जगह जगह और उसका कोई फायदा नहीं होता। अगर साढ़े दूरदर्शन चैनल जोड़ा जम्मू दूरदर्शन चलता हा तो डाकूमेंट्रियां बनदियां हा, वो बोलियां साफ कियां करते हे, बोलियां का पानी कियां बचाया जाता हा, जल शक्ति मिशन जोड़ा हा जो करोड़ों रुपये खर्च करते हैं। लोग नशे वाले पासे नहीं जांगन, हर बच्चा कलाकार बनना चाहता है, हर बच्चे दे विच प्रतिभा जी है वो छप्पी दी है, लेकिन वो छप्पी दी रौनी अगर साढ़ा सैटेलाइट चैनल है अगर ये ओपन नहीं होया तो अस सरकार अगे ये मंग करने कि असें तुसें गी 3 बारी जिताई है, तुसें गी जैसे सेंटर च भेजा, लेकिन दऊं शब्द तुसें अगर जिसले आखना पे कि डोगरी चैनल साढ़ा होना चाहिए तो थोड़े कोला आखना नहीं होंदे। ते अस तुसें गी भरपूर प्यार करने ते उम्मीद थोड़े कोला रखने कि ये जेह्ड़े 2 शब्द न तुस जरूर बोलो कि साढ़ा जेह्ड़ा डोगरी सैटेलाइट चैनल है ये ओपन होना चाहिए।